नमस्कार, जय सिया राम, राधे राधे। सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज हम ऐसा विषय लाए हैं आपके लिए, मौसम के साथ शरीर का परिवर्तन होना निश्चित है, क्योंकि प्रकृति भी बदलती है और शरीर भी बदलता है। और इस समय जो मौसम चल रहा है, यह मार्च का मौसम, इसमें हमें सावधानियाँ रखनी होती हैं, क्योंकि इसी मौसम में सर्दी का होना, जुखाम का होना, बुखार का आना, शरीर में थकान रहना, ये सब लक्षण उत्पन्न होने लगते हैं। शरीर में भारीपन होने लगता है। तो ऐसा हम क्या करें, ऐसा हम क्या खाएं जो हम स्वस्थ रहें। और हमें जुखाम बुखार अगर आ भी गया है तो हम किस औषधि का प्रयोग करें। तो उसमें हम सबसे अच्छी बात अभी बताते हैं आपको, दालचीनी का उपयोग। दालचीनी जो हर जगह मिल जाती है, यह एक लकड़ी होती है। भारत में हिमालय, पश्चिमी जो तट क्षेत्र हैं, वहाँ पर दालचीनी बहुत मिलती है। ये लकड़ी होती है, पेड़ की छाल होती है, और इसका उपयोग हम चूसते हैं तो ये थोड़ा सा कटु मधु होती है। तो इसका उपयोग करने से जो भी आपको खांसी खराश है, गले में दिक्कत होती है, वह ठीक हो जाती है। अब इसका सही उपयोग क्या करेंगे, दालचीनी का चूर्ण 1 ग्राम लेंगे। 1 ग्राम दालचीनी का चूर्ण लेंगे और उसमें 1 चम्मच शहद मिला लेंगे और उसको से रगड़ लेंगे। इस प्रकार रगड़ते हैं, थोड़ा सा फिर चाटते हैं। देखेंगे कि जो आपको खांसी है, जो जुखाम है आपको, वह दूर हो जाता है और आपको क्या करने लगता है, आपको आराम मिलने लगता है। ये दालचीनी बहुत ही फायदेमंद है। क्यों? क्योंकि ये कफ को शमन करती है, क्योंकि गर्म होती है। तो इसका अधिक उपयोग नहीं करना गर्मियों में। आप अधिक करोगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी। तो इसीलिए इसका उपयोग करना बहुत अच्छा रहता है ठंडियों में। तो दालचीनी जो है वो दाल और चीनी नहीं है, ध्यान रखना आप। ये एक ऐसा है कि जिसका उपयोग करके आप स्वस्थ हो सकते हैं। जिनको कोलेस्ट्रॉल की दिक्कत रहती है, हृदय रोग रहता है, रक्त विकार रहते हैं, तो उसमें भी दालचीनी का उपयोग बहुत अच्छा है। उसमें क्या कर सकते हैं आप, 1 ग्राम दालचीनी का किसका लेना है, 1 ग्राम आपको चूर्ण लेना है दालचीनी का, और 1 चम्मच शहद लीजिए, 1 ग्राम शहद ले लीजिए इसको, और इसको दूध में मिला लीजिए आप। पीने से जो अतिरिक्त कोलेस्ट्रॉल है वह धीमे धीमे दूर हो जाता है इसके उपयोग से। और अगर आप और अच्छा चाहते हैं करने के लिए तो गर्म पानी का सेवन करें। मौसम के अनुसार परिवर्तित होता रहता है, तो गर्म पानी पिएं तो भी आप देखेंगे जो आपको खांसी आई है, जो जुकाम हुआ है, दूर हो जाता है। तो उसमें अदरक का भी प्रयोग कर सकते हैं घरेलू नुस्खों में। तो अगर आपको जुकाम हुआ है तो सबसे पहली बात है, आप गिलोय का सेवन करें, गिलोयबट्टी का सेवन करें, दालचीनी शहद का सेवन करें। कोलेस्ट्रॉल के लिए भी अच्छा है। और बुढ़ापे में हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, उसमें भी ये दालचीनी बहुत अच्छा काम करती है, उनको ताकत देती है। श्वास की दिक्कत होती है, श्वास लेने में दिक्कत हो रही है, ऐसे होता है, तो उसमें भी ये मैंने बताया भी आपको, दालचीनी को ऐसे रगड़ लीजिए कस के, गुड़ या शहद में मिला करके, फिर चाटे 2 दिन में 2-3 बार। आप देखेंगे कि आपका श्वास, आपकी खांसी, आपका जुखाम, आपका बुखार में बहुत शीघ्र आराम मिल जाता है। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।